अगर आप खाली कैन को ऊपर से कुछ इस प्रकार काटते हो तो वो खीरे को कुछ इस तरह से सलाद के सेफ में काटने लगेगा। लेकिन इस बंदे को वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता। तो ये भी एक कोल्ड ड्रिंक का डब्बा मंगा लेता है और इसकी कोल्ड ड्रिंक गिलास में निकाल कर पी जाता है और फिर एक चाकू की मदद से इसके ऊपर का हिस्सा कुछ इस प्रकार काट लेता है और इसके नीचे वाले हिस्से को भी काट लेता है। अब ये एक खीरा मंगा लेता है और इसको कैन में कुछ इस प्रकार लगा लेता है। लेकिन क्या ये कैन खीरे को सलाद के सेफ में काटेगा या फिर नहीं? तो देखने से पहले अगर आपके सामने दो चीज रखी जाए, एक तरफ पानी और दूसरी तरफ शराब। क्या आप लोग भी मैजिक करना चाहते हो? जैसे बताता हूँ वैसे करो। लाइक करो, लाइक करने के बाद सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करने के बाद रिमिक्स पे दबाओ, रिमिक्स के दबाने के बाद यूज इस साउंड को दबा के रखो भाई, 2-3 सेकंड ऐसा मैजिक होगा।